टेक्स्ट से ऑडियो जनरेट करना चाह रहे हो, वो भी बिल्कुल फ्री में, तो मैं आपको एक ऐसा एआई टूल बताता हूँ जिससे बिल्कुल फ्री में आप टेक्स्ट से ऑडियो जनरेट कर सकते हो, वो भी बिल्कुल इजी स्टेप्स में। तो वीडियो को पहले सेव कर लो, कहीं भूल ना जाओ। तो आपको करना क्या है, गूगल पे सर्च करना है देसी वोकल। यहाँ पर जो फर्स्ट लिंक आया है इस पर आपको क्लिक करना है। ये कुछ ऐसा इंटरफेस मेरे सामने यहाँ पे आ गया है। यहाँ पर आपको 400 क्रेडिट्स मिलेंगे। बाकी आप अलग अलग जीमेल से यहाँ पे लॉगिन करके इजिली यहाँ पर टेक्स्ट से ऑडियो जनरेट कर सकते हो। गोल्ड टायर की बात करता हूँ तो यहाँ पे देखो मेरे पास कितने ऑप्शंस है। कोई भी वॉइस यहाँ पे चूज करके वहां से जनरेट कर सकते हैं। अगर मैं फ्री ऑप्शन यहाँ पे कोई भी चूज करता हूँ, जैसे मैं यूज वॉइस कर लेता हूँ, यहाँ पे एंकर लाइट है, इसको मैं यहाँ पे यूज कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं लिखता हूँ वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल, मैंने यहाँ पे ये लिख दिया है। ओके, और जनरेट पे मैं क्लिक कर दूंगा। मेरे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। और अगर मैं डाउनलोड करना चाहता हूँ तो इजिली यहाँ से डाउनलोड भी कर सकता हूँ। तो कैसे लगी मेरी वीडियो कमेंट करके जरूर बताना, और ऐसे टेक वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, पेजेस को फॉलो करो, और हाँ, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना।